रे कि ना भुवनेश्वर रेल स्टेशन कौन डेभलप होती आम राज्य में डीएमई चलवा भी आम कहते बस लोक बया कर हैरान हो टैक्सी पाई पारना सब अंचल को गाड़ी ना डीएमई चलने लोक जाइए एक्सप्रेस ना नुआ एक्सप्रेस किसी चला गोटे मुरी भुवनेश्वर दे लिंगराज एक्सप्रेस चला आम दाबी करूँ कहीं बीजेपी भाई मैंने अलाजुक भाया हुए 4.5 कोटी लोक आम आम राज्य में शांत लोक आम आम राज्य दिय आम दौचे इनकम रेलवे की हिसाब दौची आम हाराहारी 70% ईस्ट जोन रु आम माल रे क्रोम बक्साइट अमर नाल्को जिनिस गुड्स रे पैसा दौचु आम भुवनेश्वर ओडिशा ईस्ट जोन पेमेंट दौची अर्थ कलेक्ट कर दौची ये ट्रेन में बेसी पैसा मिले एक्सप्रेस मिले एवं केवल गुड्स रे पैसा आसे 72%। ओडिशा हूँ इंडिया द्वितीय इनकम दबार रेलवे तेणु आम दाबी आम राज्य दिय मर्नाइज कर भुवनेश्वर स्टेशन पुरी कटक बालेश्वर भद्रक बलांगीर कलाहांडी जयपुर स्टेशन डेभलप करा कि ना गोटे आवाज दौच नुआ डीएमई चला नुआ एक्सप्रेस चला कि ना 16,000 कोटी टका माइनस कौच ऐतिहासिक सी केमती दिल्ली पढ़ाऊँ आम भी जाऊँ आम नेत्री सोनिया गांधी दिह खराब पुओ राहुल गांधी देखा करूँ आम नेता मान देखा करूँ आम घर कथा कि सोनिया गांधी राहुल गांधी जिते दिन चाहिए निरंजन कलिटी चाहिए काली शरद राउत आस शरद पट्टनायक आस प्रसाद आस चिरंजीव आस हेमंत बयस्क भी आस जहाँ को कहे आम भक्त दास आरंभ कर प्रदीप बिठू आउट रही जहाँ को करेंगे आम वेलकम महिला भितर जदि क्या करती सही सब करती जहाँ कर युवक छात्र बाहर गुड़ाक यार होती से कम कर सबल ही देखी जाऊँ युवक छात्र महिला बुढ़ा कम आस सी सालुरा से दी जन जमी कुंडिया कुंडी कई हे मिछर खाली कुआ दी जन तक कुंडिया कुंडी तर बलागिरी बलासी खाली मिछर कुआ बाड़ी गागा आमर सब बाप प्रति सम्मान अच्छी बयस प्रति सम्मान सालुजार भी मिश्र भी आम प्रति आमर खोर्धा एवं भुवनेश्वर बड़ा रेलवे कलिकता भाया बम्बई भाया बेंगलोर भाया गोटे हस्पिटाल ये छोटिया छोटिया हस्पिटाल रही जटनी एटी दिया आमर जो बढ़ू आम आंदोलन करूँ छात्र को युवक महिला को गाँ गहली लोक गरीब लोक खटिकिया मूलिया आदिवासी हरिजन मुसलमान सब एकाठी हो बा भौणी मैंने विरोध करूँ आम आन बलांगीर खोर्धा रोड किंतु न्यू प्रोजेक्ट किसी ना आम देलु गोटे मेडिकल करा अस्थायी मेडिकल हम से जगार हम आर वर्ष को मेडिकल हम सबुत से एकमत ही जो आम सहित आलोचना करचलवासी चिठीमान बंशी एवं भजन माने कमिटर कर्मकर्ता मैंने घर मालिक माने आम एक ही आज भुवनेश्वर म्यूनिसिपालिटी कॉर्पोरेशन हाउस एकत्रित होलु कमिशनर महोदय को धन्यवाद जड़े उदार लोक भद्र लोक मु जोरे कहूँ निष्ठावर लोक काम कर गरीब लोक जहाँ कहले साहय दौरान जो भंगा रजा हो जो उठा दोकानी दिगला उठा व्यवसायी की दि जाइए साई वाला को दिया कि आम अनुरोध करूँ पूरा म्यूनिसिपालिटी कर्तृपक्ष ग्रहण कर क्षतिपूरण ठीक दबार चलती
କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆଗେଇଛି ଏବଂ ଜାଗର ଯାତ୍ରାରେ କିନ୍ତୁ ଭଲ ଭାବେ ଜାଗର ହେବ। ଆମର ଯେଉଁ ଭଜନ ହୁଏ ପେଣ୍ଡାଲକୁ ଭାଙ୍ଗି କନ୍ଦି ଚାରିଆଡ଼େ ଭାଙ୍ଗିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ଆୟୋଜନ କରିଥିଲେ କଳା ପାହାଡ଼ ଭଳିଆ, ସେଭଳିଆ କରିବେନି। କେବଳ ରାସ୍ତା କିଛି ସଫା ହେବ, ଯେତିକି ସଫା ହେଇଛି ତାର ଡେଭଲପ୍ କରାଯିବ। କୌଣସି ପୁରୁଣା ଭୁବନେଶ୍ୱର କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ କୌଣସି ଗଳିକନ୍ଦି ଘର ଭଙ୍ଗା ହେବନି ଏବଂ ଯାହାଙ୍କର ଯିବ ରାସ୍ତାରେ ତା ପ୍ରାପ୍ୟ ଅର୍ଥ ତାଙ୍କୁ ଦିଆଯିବ। ଆମେ ଅନୁରୋଧ କରିଛୁ, ଖାଲି ଅର୍ଥ ଦେଲେ ହେବନି, ତାଙ୍କୁ ଜାଗା ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ, କାରଣ ଘର